स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल HG स्टडी पे। दोस्तों, आज मैं आपको सांख्य पद्धति के कुछ क्वेश्चनों के शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा। दोस्तों, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं, तो आओ दोस्तों देखें हम इन क्वेश्चनों के शॉर्ट ट्रिक। दोस्तों, जब भी दिया हो इस प्रकार के क्वेश्चन, किसी संख्या को 156 से भाग देने पर 29 शेषफल बचता है, उसी संख्या को 13 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। तो दोस्तों, जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आएगा तो हमें कुछ नहीं करना है दोस्तों, नंबर वाइज ए बी सी कर देना है। मतलब 156 को हम ए मानेंगे, ये दूसरे नंबर पे इसलिए हम इसे बी मानेंगे, और ये तीसरे नंबर पे है इसलिए हम इसको 13 को सी मान लेंगे। दोस्तों, इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, बी को हमें सी से क्या करना है, भाग दे देना है। तो दोस्तों, हमारा बी हमारे पास कितना है, बी हमारे पे 29 है अपॉन कितना, सी कितना है हमारे पे 13 है। तो दोस्तों 13 को हम 29 से भाग दे देंगे, तो यानी 13 एकम 13, 13 दूनी 26। तो दोस्तों 26 बचा, 26 गया तो शेषफल कितना गया दोस्तों, 29 में से 26 गया तो शेषफल हमारा 3 आ गया दोस्तों। तो दोस्तों जो हमारा शेषफल बचेगा वही हमारा आंसर होगा, यानी इसका मतलब हमारा शेषफल 3 बचा है तो हमारा आंसर भी 3 हो जाएगा दोस्तों। तो आओ दोस्तों एक क्वेश्चन और देख लेते हैं उसी टाइप का। दोस्तों ये दिया गया है यहाँ पे, किसी संख्या को 195 से विभक्त करने पर 47 शेषफल बचता है, यदि उसी संख्या को 15 से विभक्त करें तो शेषफल क्या होगा। तो दोस्तों पिछले क्वेश्चन की तरह इस क्वेश्चन में भी करना है दोस्तों, इसको ए मानना है पहले नंबर पे है तो, और ये दूसरे नंबर पे इसको बी मान लेना है, और ये तीसरे नंबर पे है इसको हमें सी मान लेना है दोस्तों। तो हमें क्या करना है दोस्तों, कुछ नहीं करना है, बी अपॉन सी लिखना है, और फिर बी का मान कितना है दोस्तों हमारे पास 47, और सी कितना है हमारे पे 15। तो हम 15 का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे, 3 बार, 15 तिया 45, तो 15 एकम 15, 15 तिया 45। तो 47 में से दोस्तों 45 गया तो कितना बचा, तो हमारे पे दोस्तों 45 में से 47 गया तो कितना बचा हमारे पे, 2 शेषफल बचा हमारे पे, जो ये बचा हमारे पे 2 शेषफल बचा। और दोस्तों जितना शेषफल बचता है वही हमारा आंसर होता है। तो इसका मतलब दोस्तों इसका आंसर कितना हो गया, ए, यानी 2 शेषफल बचा था, इसका आंसर कितना हो गया, ए हो गया दोस्तों। आओ दोस्तों तीसरा क्वेश्चन करते हैं इसी टाइप का। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन भी दोस्तों उसी प्रकार है। दोस्तों यहाँ पे दिया है, किसी संख्या को 713 से भाग देने पर शेषफल 115 प्राप्त होता है, उसी संख्या को 31 से भाग देने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा। तो कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहाँ पे भी जैसे फर्स्ट नंबर पे आ रहा है तो इसको ए मान लिया, सेकंड नंबर पे ये है इसे बी मान लिया, और थर्ड नंबर पे ये है तो इसको हमने क्या मान लिया दोस्तों, सी मान लिया। तो हमें क्या करना है दोस्तों, कुछ नहीं, बस इसको क्या करना है, बी को बी अपॉन सी लिखना है, यानी बी बटे सी, यानी बी को सी से भाग दे देना है। तो बी हमारा कितना था 115, सी कितना है दोस्तों हमारे पे 31। दोस्तों जब 31 का टेबल 3 बार पढ़ोगे तो 93 आएगा, 31 का टेबल 3 बार पढ़ने पे 93 आएगा। 115 में से जब 93 घटाओगे तो दोस्तों आप पे 22 शेषफल बचेगा। कितना बचेगा, 22 शेषफल बचेगा, और यही हमारा दोस्तों क्या हो जाएगा आंसर। तो हमारा दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, बी, यानी जो 22 शेषफल बचा है। आओ देखते हैं दोस्तों उसी प्रकार का एक और क्वेश्चन, किसी संख्या को 136 से भाग देने पर शेषफल कितना 36 प्राप्त होता है, उसी संख्या को 17 से भाग देने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा। तो दोस्तों फिर वैसे कर लेंगे, हम इसको ए माना, दूसरे नंबर पे ये है तो इसको हमने बी मान लिया, और तीसरे नंबर पे हमारा ये है तो हमने इसको मान लिया सी। तो फिर क्या करेंगे दोस्तों, बी अपॉन सी, यानी 36 बटे 17। दोस्तों 17 का टेबल कितनी बार जाएगा, 17 एकम 17, 17 दूनी 34, 34 में से दोस्तों 36 जाएगा तो कितना शेषफल बचेगा हमारा, 2। तो यानी क्या हो गया, 2 शेषफल बचा हमारा। ये शेषफल हमारा, जो शेषफल आता है वही हमारा आंसर हो जाता है दोस्तों। तो यानी हमारा आंसर कितना हो गया, 2। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।